अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त ठीक होंगे। अच्छा, ये हमारे पास आज आया है डायमंड का। ये 25 से 30 एम्पेयर का चार्जर होता है। तो यार आज इसकी बेसिक पे बात करेंगे। काफ़ी एक मैंने वीडियो पोस्ट की थी घोटकी चार्जर पे, ठीक है। ये भी घोटकी से ही आता है। घोटकी चार्जर की वीडियो अपलोड की थी कट ऑफ चार्जिंग के हिसाब से। तो कुछ भाइयों ने ये मैंने इस ड्राइवर का जिक्र किया हुआ था, और जहाँ पे 3.3 वोल्ट का जिनर लगा हुआ था, मैंने निकाल के 5 वोल्ट का जिनर लगाया था। तो काफ़ी भाइयों ने कमेंट किया कि नहीं भाई कट ऑफ करेगा, और इसके UC 43 में जो भी सामान है वो सारे लगे हुए हैं, ये कट ऑफ करेगा। भाई बिल्कुल, अगर इस IC को निकाल दें और इस ड्राइवर को निकाल दें तो भी चार्जर चलेगा। इसमें एरर एम्पलीफायर में फंक्शन होता है, ठीक है। तो ये फंक्शन जो होता है ना, जो इसकी ट्रांजिस्टर की बेस वाली जो पिन पे जाती है ना करंट, वही करंट इसमें निकल निकल के यहाँ पर आता है इस ड्राइवर के थ्रू, इससे यहाँ पे आता है, ठीक है। तो ये बेसिकली होता क्या है, जब आप इस पे यहाँ से वोल्टेज सेट करते हैं ना, ये होते हैं इसके फ्लड चार्जिंग वोल्टेज, मतलब इस जगह पे इसको रुकना है, ठीक है। और जो यहाँ से पॉइंट अप मिलती है ना इसको, वो होती है कट ऑफ चार्जिंग। मतलब अगर आपने यहाँ पे 14 वोल्ट सेट किए, तो ये क्या करेगा, ये कट ऑफ चार्जिंग वोल्टेज कैसे करेगा, ये उसको 14 से या 4 पे लेके जाएगा। 4 पे जब जाएगी तो फिर कट ऑफ करेगा, फिर 14.4 पे ये फ्लट होके रुक जाएगी 14 पे, ठीक है। तो ये इसका काम होता है। मतलब ये जो होती है, ये हमारी फ्लड चार्जिंग सेटिंग होती है। कट ऑफ चार्जिंग हमारी इस IC में रखी होती है। जब ये फैन ऑन होता है तभी इसकी कट ऑफ चार्जिंग उसके टारगेट इसको मिल जाता है। हमने पहला टारगेट इसको 14 वोल्टेज दिया है, दूसरा टारगेट इसको ये IC देती है, ठीक है। जब इसका फैन स्टार्ट होता है तो ये 14.4 पर होता है, 4 पे 5 पे, और जब वहाँ पर वोल्टेज पहुँच जाते हैं तो एकदम ही कट ऑफ कर देता है, ठीक है। बेसिक ये चीज़ थी, और काफ़ी भाइयों ने कमेंट किए थे। तो ये भाई इसका काम अलग होता है। और दूसरे भाई ने मुझे ये कहा था कि ये जो मॉसफेट लगा हुआ है, ठीक है, बाजुकात यहाँ पर 75 लगा होता है, बाजुकात यहाँ पर 44 लगा होता है, ठीक है। तो ये मॉसफेट जो है ना, बेसिकली भाई ये भाई ने बोला कि इसको डायरेक्ट करने से ये इसका मसला हल हो जाता है। भाई ऐसा नहीं होता, ये सिर्फ उल्टी डायरेक्शन को बचाने के लिए ये मॉसफेट लगाया होता है। अब ये देखें, इसको भी ये डायरेक्ट किया हुआ है बंदों ने। तो ये डायरेक्ट नहीं करना भाई। ये डायरेक्ट जब भी करते हो, आपका चार्जर तो चलता है, ऑटोमेटिक से कोई भी इसका ताल्लुक नहीं होता। ये सिर्फ उल्टी डायरेक्शन को कंट्रोल करता है। जब यहाँ पर बंदे से उल्टी कनेक्शन लग जाते हैं ना, मतलब पॉजिटिव वाला माइनस वाला जो है पॉजिटिव वाला में लग जाता है, और पॉजिटिव वाला माइनस में लग जाता है, उल्टे लग जाते हैं ना, तो ये ख़राब हो जाता है। तो ये चार्जर की या तो ये फ्यूज़ उड़ जाता है, या चार्जर के ये जो ब्रिज रेक्टिफायर होते हैं ये उड़ जाते हैं। तो आपको बेसिकली करना क्या है, इसको ठीक करें। अगर आपको ठीक नहीं आता तो सबसे पहले इसको चेक कर लें, मॉसफेट को, ये ठीक है, ठीक है। अगर ये ठीक है तो यहाँ पर लगा होता है ये ट्रांजिस्टर, ठीक है, A1015 जो बेसिकली ये जो ट्रांजिस्टर होता है वो होता है PNP, ठीक है। PNP ट्रांजिस्टर होता है जो इसको ड्राई वोल्टेज देता है। बाजुकात यहाँ पर 100 ओम्स रजिस्टर लगी होती है, 100 किलो ओम्स, ये वाली रजिस्टर। इसको चेंज कर देंगे तो आपका ये मसला भी हल हो जाएगा। लेकिन ये काम ना किया करें, ये जुगाड़ ना किया करें। आर्जी तौर पे आप चीज़ तो चेक करके देते हो, लेकिन कस्टमर का बहुत इसकी वजह से नुकसान हो जाता है। कभी कभी बाजुकात क्या होता है, चार्जर के ये फ्यूज ना उड़ने की वजह से चार्जर को आग भी लग जाती है, और बैटरी को भी डैमेज कर देता है, इसके सेल डैमेज कर देता है। भाई 2 नंबर कम काम से जान छुड़ाएं, और बेसिकली इसकी साइडों को समझें और इस पर काम करें। अगर आप इससे थ्योरी से काम करेंगे तो इंशाल्लाह ये ख़राब नहीं होगा, और कस्टमर के पास बहुत अच्छा चलेगा, और आपका भी नाम होगा। अगर आप 2 नंबरी करेंगे, जान छुड़ाने वाला काम करेंगे, तो क्या होगा, आए दूसरे तीसरे दिन आपके पास आएगा, आपकी इमेज भी ख़राब होगी, रेफरेंस भी ख़राब होगी। तो बेसिकली अगर इन चार्जर में से आपको कोई भी चार्जर, कोई भी ऐसा मसला है जो आपको समझ में नहीं आता, तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, या आप डायरेक्ट भी हमसे रब्ता कर सकते हैं। आपको कोई भी चीज़ हो, बेसिक इंफॉर्मेशन देंगे, जो भी चीज़ रियल होगी वही बताई जाएगी। और अगर आप इसमें काम कर रहे हैं या काम सीख रहे हैं तो इस चैनल को आप देख लें, इसको फॉलो कर दें। अगर आप टिकटॉक पे देख रहे हैं तो इसको फॉलो कर दो, अगर यूट्यूब पे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर देना, ताकि इस चीज़ों की आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन मिल सके। और जो भी चीज़ आपको समझ में नहीं आती, बेझिझक आप पूछ सकते हैं, आपको सारी चीज़ें बात डिटेल बताई जाएगी। अब ये वाला मसला कहीं भी देखें, इसको निकालने की कोशिश करें, ठीक है। ये
अच्छी बात नहीं है। ये क्या है कि आप जब डायरेक्ट हो जाता है तो इसमें काफ़ी सारे मसले आ जाते हैं, ठीक है। अगर आप इससे और भी कोई आपको सवालात पूछने हो तो आप पूछ सकते हैं, इंशाल्लाह उसके ऊपर भी वीडियो बनाएंगे। अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं दूसरी वीडियो में।